हेलो दोस्तों, मैं हूं रिया। इमाम दस्ता चैनल में आपका स्वागत है। बदलते मौसम, ठंडा या गर्म पानी पीने से या किसी भी तरह के एलर्जी के वजह से खांसी की समस्या हो सकती है और ये समस्या बहुत तकलीफ भी देती है। इसीलिए इसका जल्द से जल्द इलाज करना चाहिए। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ऐसी ही तरह की खांसी के बारे में जिसे काली खांसी या कुकर खांसी कहते हैं और इसके घरेलू उपचार के बारे में। काली खांसी बहुत ही भयंकर और खतरनाक बीमारी हो सकती है। ये बीमारी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक हवा के जरिए पहुंचती है। ये बच्चों और बूढ़ों दोनों को हो सकती है। इसके लक्षण हैं बहुत तेज खांसी होना, बुखार होना, आंखों का लाल होना या उल्टी आना। तो चलिए जानते हैं इसके घरेलू उपचार के बारे में। परंतु इस वीडियो का लाभ आप तब भी उठा सकते हैं जब आप इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे और अंत तक देखेंगे। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपको ऐसे ही बड़ी बीमारियों के बारे में अपडेट्स देते रहें। काली मिर्च और तुलसी के पत्तों को बराबर मात्रा में पीस ले, फिर इसकी छोटी छोटी गोलियां बना ले और इस गोलियों का सेवन दिन में 3 बार करने से काली खांसी की समस्या से आप निजात पा सकते हैं। ये उपाय आप दिन में 3 बार करें और कुछ दिनों तक लगातार करें। लौंग के एक जोड़े को आग में भून ले, फिर इसमें थोड़ा शहद मिलाकर सुबह और शाम खाएं। ऐसा करने से कुकर खांसी ठीक हो जाती है। अमरूद आपको कुकर खांसी से आराम दे सकता है। इसके लिए अमरूद को अच्छे से आग में सेंक ले। इसका सेवन 2 बार सुबह और शाम करें। इसका नियमित सेवन करने से आपको कुकर खांसी से आराम मिलेगा। काली खांसी को जड़ से खत्म करने के लिए 60 ग्राम कच्ची मूली का रस और 60 ग्राम गन्ने के रस को मिलाकर इसका सेवन करें। इस उपाय को लगातार कुछ दिनों तक करें। शुद्ध नारियल तेल भी काली खांसी को दूर करने के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके लिए नारियल तेल की 4 ग्राम की मात्रा में दिन में 4 बार इसका सेवन करें। काली खांसी से बचने के लिए आप लहसुन के रस के 4 से 5 बूंदे और शहद के 5 बूंदों को 1 कप पानी में मिलाएं और इसका सेवन दिन में 3 से 4 बार करें। इससे आपको फायदा होगा। या फिर लहसुन की माला बनाकर भी आप पहन सकते हैं या लहसुन के तेल से मालिश भी कर सकते हैं। इन उपायों से आपको काली खांसी या कुकर खांसी में फायदा होगा। चने के दाल के बराबर फिटकारी ले। दोबारा ध्यान दें, चने के दाल के बराबर फिटकारी ले और इसे गर्म पानी के साथ दिन में 3 बार लेते रहने से काली खांसी ठीक हो जाती है। रात को 4 से 5 बादामों को पानी में भिगो ले और सुबह इन बादामों को छील ले और इसमें लहसुन की 1 कली और मिश्री के साथ पीस ले। इसका सेवन कुछ दिनों तक लगातार करने से काली खांसी से आपको छुटकारा मिलेगा। इसी के साथ काली खांसी या कुकर खांसी के घरेलू उपायों पर बना हमारा ये स्पेशल वीडियो यही समाप्त होता है। इसी तरह के और भी देसी नुस्खों के बारे में जानने के लिए अभी हमारे चैनल इमाम दस्ता को सब्सक्राइब करें और अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। इमाम दस्ता चैनल का मकसद है बड़ी से बड़ी बीमारियों को दूर भगाना और छोटी से छोटी बीमारियों को पास ना आने देना। सो टेक केयर एंड स्टे हेल्दी।